ये वीडियो में है एल कॉर्नर का कोना बनाने का विधि। देखिए इसमें साइज दे रखा है हमारा। लेफ्ट साइड हमारी 30 इंच की रहेगी और ये दोनों साइड जो दीवार की दे रखी है ये हमारी 36 इंच की रहेगी, बोले 3 फीट। और वो बैक साइड दीवार की है वो भी 36 इंच की रहेगी, 3 फीट। और ये दूसरी साइड आएगी हमारी राइट साइड, ये हमारी 30 इंच की रहेगी। तब जाके हमारा 9 इंच का हमारा ये कोना बनेगा, ये वाला सामने। यहाँ के कोई भी बैठ सकता है, इसका ये फ़ायदा रहता है कि हमारा स्पेस बन जाता है। देखिए आगे, ये देखिए ये हमारा पूरा तैयार हो गया है। देखिए कोना बन के हमारा रेडी हो गया है। और वो आप वीडियो सेव कर लीजिए, उसमें सब साइज लिखा है, आपको बनाने के लिए मदद